तो हेलो दोस्तों, तो आज रात के अभी 12:30 बज रहे हैं और हम ड्राइविंग के लिए निकले हैं। इस समय कोई नहीं होता है, तो आज हम स्पीड टेस्ट करेंगे गाड़ी की। फैशन प्रो 2015 मॉडल, इसकी टॉप स्पीड कितनी है। आगे हमारा कैंपर चल रही है। थोड़ी सी और देर बाद हम गाड़ी की स्पीड टेस्ट करेंगे। मेरे हिसाब से गाड़ी लगभग 70-80 की स्पीड चलनी चाहिए, क्योंकि 110 सीसी इंजन है इसका।